महाकाफला यहाँ पर बन चुका है छुड़ानी धाम में। और यहाँ पर देखिए संत रामपाल जी महाराज का जोरदार स्वागत ढोल नगाड़ों के साथ में पुष्पों की वर्षा होती हुई तीन ढोल वाले संत रामपाल जी महाराज की अगुवाई करते हुए बहुत अद्भुत नजारा है। रोज शादी ब्याह हो रहे हैं, रोज बारातें निकल रही है।